आज मैं आपके साथ अपनी चाय की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इसके लिए मैंने जिंजर ली और इसे पैन में एक ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट कर लिया। अब मैं इसमें पानी डाल रही हूँ और इस पैन को अब मैं गैस पर ट्रांसफ़र कर रही हूँ। जब तक इसमें अच्छा बॉयल आए मैं 2 इलायची कूट रही हूँ। ये देखिए अच्छा सा बॉयल आ गया। अब मैं इसमें चाय पत्ती, दूध और 2 इलायची कूटी हुई जो थी वो डाली मैंने इसमें, अच्छे से स्टर किया और एक बॉयल आने दिया। फिर मैंने इसमें चीनी डाली, फिर से स्टर किया और अच्छा सा बॉयल आने दिया। ये देखिए अब मेरी चाय तैयार हो गई है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।